अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अजीम और आप देख रहे हैं मिस्टर इंजीनियर यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के सामने बहुत ही कमाल का एक इंस्टेंट इलेक्ट्रिक वाटर हीटर लेके आए हैं जो पानी को मिनटों में नहीं बल्कि सेकंड्स में गर्म करता है। इस इंस्टेंट इलेक्ट्रिक वाटर हीटर की खास बात यह है कि इसके ऊपर एक डिजिटल टच स्क्रीन लगा दी गई है जिसकी मदद से न सिर्फ आप पानी के टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकते हैं बल्कि लाइव डिस्प्ले के ऊपर मॉनिटर भी कर सकते हैं कि आपका इंस्टेंट इलेक्ट्रिक वाटर हीटर कितने टेम्परेचर के ऊपर चल रहा है। इससे पहले आपने जितने भी वाटर हीटर देखे हैं उनके अंदर हीट कंट्रोल की ऑप्शन आप लोगों को देखने को नहीं मिलती। इसकी खास बात यह है कि जनाब आप इसकी हीट को कंट्रोल कर सकते हैं और मजे की बात यह है कि ये 500 वाट कंज्यूम करता है। मिनिमम ये 500 वाट कंज्यूम करता है, मैक्सिमम ये 3500 वाट कंज्यूम करता है। आप चाहें तो इसे 500 वाट पे चला लें, आप चाहें तो इसे 3500 वाट पे चला लें, सारा कंट्रोल आप लोगों के हाथ में है। इसके अलावा इसकी एक और खास बात यह है कि जनाब आप इसे 120 डिग्री तक रोटेट कर सकते हैं। इसके अलावा पानी के प्रेशर को कम ज्यादा कर सकते हैं, इनके पानी के नल को कंट्रोल कर सकते हैं। और अगर आपके घर में सोलर सिस्टम लगा हुआ है तो आप इसे सोलर सिस्टम के ऊपर भी चला सकते हैं। बहुत सारे दोस्त यहाँ पर ये भी सोचते हैं यार इससे इलेक्ट्रिक शॉक तो नहीं लगती, तो मैं ये कहता हूँ कि यार दुनिया चांद पे पहुंच चुकी है, हम अभी इन्हीं चक्रों में पड़े हुए हैं कि इससे इलेक्ट्रिक शॉक लगेगी या नहीं। बहुत सारे लोग कमेंट सेक्शन में ये भी कहेंगे कि यार ये तो 220 वोल्ट के साथ आप लगा रहे हो, इससे तो इलेक्ट्रिक शॉक लग सकती है। तो यहाँ पर एक चीज क्लियर करता चलूं कि कंपनी ने इसको IP4 की प्रोटेक्शन दी हुई है, यानी कि वाटर प्रूफ है। ये आपको इससे इलेक्ट्रिक शॉक का कोई खतरा नहीं है। इसको इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि इसका जो डिजिटल सिस्टम है उसको बिल्कुल सेपरेट कर दिया गया है और पानी की जो सिस्टम है उसको बिल्कुल सेपरेट किया गया है। आप यूं समझे कि एक गीजर के अंदर जिस तरह से एक एलिमेंट का इस्तेमाल होता है सेम वैसे ही इसके अंदर उसी एलिमेंट का इस्तेमाल किया गया है, बस उसकी शेप को चेंज कर दिया गया है। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की जानिब पर चल के आप लोगों को डिटेल के साथ बताते हैं कि ये किस तरह से काम करता है और पानी को कितनी स्पीड के साथ गर्म करता है, इसके पैरामीटर्स को आप कैसे रीड कर सकते हैं। मुझे पता है वीडियो को तो आपने लाइक कर ही दिया होगा और चैनल को तो आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा होगा, अगर नहीं किया तो अभी कर लीजिएगा। दोस्तों जब आप इसके बॉक्स को ओपन करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर डिजिटल इंस्टेंट इलेक्ट्रिक वाटर हीटर देखने को मिलेगा और इसके अलावा इसकी कुछ फिटिंग्स आप लोगों को देखने को मिलेंगी जिसको आप अपने सिंक के ऊपर या किसी भी ऐसी जगह पर लगा सकते हैं जहां पर आपके पास पानी का पाइप मौजूद है। अभी अगर बात करें इसकी ओवरऑल लुक की तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आप लोगों को इसकी एक डिजिटल स्क्रीन देखने को मिलती है जो कि टच स्क्रीन है। टच की मदद से आप इसके प्रोग्राम को चेंज कर सकते हैं, आप इसकी हीट को कंट्रोल कर सकते हैं, आप इसके टेम्परेचर को इन बटन्स की मदद से कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर एक सिलेक्टर स्विच आप लोगों को देखने को मिलता है। अगर आप इसे इस तरह से नीचे की तरफ करते हैं तो आप लोगों को ठंडा पानी देखने को मिलेगा। अगर आप इसे ऐसे ऊपर की तरफ कर देते हैं, इस साइड पे कर देते हैं तो आप लोगों को यहाँ पर गर्म पानी देखने को मिलता है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हीट एंड कूल दोनों की ऑप्शन आप लोगों के पास मौजूद है। एक चीज क्लियर कर दो कि यहाँ से आप अपने पानी को ही कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कि मेरे कहने का मतलब यह है कि इस सिलेक्टर स्विच की मदद से आप इसके पानी के प्रेशर को कंट्रोल कर सकते हैं, जबकि जो हीट कंट्रोलिंग की ऑप्शन है वो यहाँ से कंट्रोल होगी। इससे पहले जितने भी इंस्टेंट इलेक्ट्रिक वाटर हीटर आप लोगों ने देखे होंगे उनके अंदर हीट कंट्रोल की ऑप्शन आप लोगों को देखने को नहीं मिलती, वो मुसलसल चलते रहते हैं। उसमें अगर आपने हीट को कंट्रोल करना हो तो आप पानी के प्रेशर को ज्यादा रखेंगे ताकि पानी ज्यादा गर्म ना हो। अगर आपको ज्यादा गर्म चाहिए तो आप पानी के प्रेशर को थोड़ा सा कम रखते हैं ताकि पानी ज्यादा गर्म होके आए। इसमें यह खास बात है कि आप इसके पानी को भी कंट्रोल कर सकते हैं, यहाँ से इसकी हीट को भी कंट्रोल कर सकते हैं। अभी दोस्तों हम चलते हैं सिंक के पास, वहां पर चल के हम इसको इंस्टॉल करते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं ये कि किस तरह से काम करता है। अभी दोस्तों इस वाटर हीटिंग टैप को इंस्टॉल करने के लिए आप लोगों को किसी प्लम्बर की नहीं बल्कि थोड़े से दिमाग और एक अदद रेंच की जरूरत होगी जो कि मेरे ख्याल से हर घर में होता है। इसके अलावा आप लोगों ने वो पाइप ले आना है जो कि इस एक साइड इसके ऊपर लगेगी, दूसरी साइड आपकी जो नीचे सिंक के नीचे टूटी होती है उसके ऊपर लगेगी। इसके अलावा आप लोगों को टेफलन टेप की जरूरत पेश आएगी जो कि किसी भी हार्डवेयर की शॉप से आसानी से मिल जाती है। ये कोई इतनी महंगी नहीं है, मेरे ख्याल से 20-30 रुपए की आसानी से मिल जाती है। अभी सबसे पहला काम आप लोगों ने करना ये है कि इस टेफलन टेप को इसके ऊपर लगाना है, इस अपने इंस्टेंट इलेक्ट्रिक वाटर हीटर के ऊपर। सिर्फ इसकी बेस के ऊपर आप लोगों ने इस टेप को लगाना है ताकि हम इसको अच्छी तरह से टाइट कर सकें, ताकि किसी किस्म की लूजिंग ना रह सके। एक चीज यहाँ पर बताता चलूं कि बहुत ज्यादा टेप का इस्तेमाल आपने नहीं करना, सिर्फ थोड़ी सी टेप लगानी है। इसके बाद ये जो एक्सटेंशन पाइप है आप लोगों ने इसके ऊपर लगाकर अच्छी तरह से टाइट कर देना है।
इस चीज को आपने ज्यादा टाइट नहीं करना, नहीं तो ये वाली एक्सटेंशन जो है वो टूट भी सकती है। अब क्या करेंगे कि हम इसके नीचे एक ये वाली प्लास्टिक की फिटिंग जो है इस सिंक के नीचे रखेंगे। अभी दोस्तों इसको सिंक के ऊपर लगाने की बारी आती है, मगर उससे पहले आपने इसके ऊपर ये फिटिंग को चढ़ा लेना है और यहाँ से इस पाइप को नीचे गुजार देना है और इसको जनाब फिट कर देना है। अब दोस्तों आप लोग यहाँ पर ये सोचेंगे कि ये वाली फिटिंग कहाँ पे लगेंगी, तो ये जनाब नीचे वाली साइड पे लगेगी। ये वाली दोनों के अंदर हमने पाइप को गुजारना है और इस नट की मदद से इसको टाइट कर देना है। ये प्लास्टिक का नट है, तो मैं इसको जरा स्पीड के साथ लगा लेता हूँ, फिर आप लोगों को दिखाता हूँ। अभी दोस्तों जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने इसको इंस्टॉल तो कर लिया है। मैं इसको टर्न ऑन करता हूँ तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ये टर्न ऑन नहीं हो रहा। उसकी वजह ये है कि हमने इसको पानी ही नहीं दिया। हम इसको पानी का प्रेशर देंगे तो फिर ही ये टर्न ऑन होगा। तो मैं नीचे से इसकी ड्यूटी को खोल लेता हूँ। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी हमने इसको कोल्ड साइड पे रखा हुआ है और पानी हमारा जो है ना वो चलने लग चुका है। अभी मैं हीटिंग साइड के ऊपर ऑन कर देता हूँ तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका डिजिटल जो स्क्रीन है वो टर्न ऑन हो चुकी है। मैं जरा जूम करके आप लोगों को दिखाता हूँ। दोस्तों जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ये पानी हमारा इस वक्त टर्न ऑन है, मगर ये हमारा इंस्टेंट इलेक्ट्रिक वाटर हीटर टर्न ऑन नहीं हुआ। उसकी वजह ये है कि हमने इसको कूलिंग साइड पे रखा हुआ है। सबसे पहले मैं इसको हीटिंग साइड के ऊपर कर देता हूँ तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि जनाब इसे टर्न ऑन हो चुका है। ये 16 डिग्री पे हमारा अभी पानी का टेम्परेचर है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये कितनी कंजम्पशन कर रहा है। 226 से 227 वाट इस वक्त ये कंज्यूम कर रहा है। 3.9 एम्पेयर ये कंज्यूम कर रहा है। अब आप लोग ये सोचेंगे कि यार ये इतने ज्यादा एम्पेयर ले रहा है, वाट क्यों इतने कम शो कर रहा है, आपकी डिवाइस में मसला तो नहीं है। तो यहाँ पर एक बात आप लोगों को बताता चलूं कि इसका जो पावर फैक्टर है वो कम है, जिसकी वजह से आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं 0.2 इसका पावर फैक्टर है। तो इस वजह से ये कम वाट की कंजम्पशन आप लोगों को यहाँ पर नजर आ रही है। अभी आहिस्ता आहिस्ता से पानी का जो टेम्परेचर है वो भी इंक्रीज होने लग चुका है। अभी मैं क्या करता हूँ कि यहाँ से इसके जो प्रोग्राम नंबर 2 है उसको चला देता हूँ, यानी कि दूसरे प्रोग्राम के ऊपर हम इसको चला देते हैं। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि 6.1 एम्पेयर की कंजम्पशन कर रहा है। और अगर बात करें इसके एक्चुअल वाट की कि ये कितने वाट कंज्यूम कर रहा है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं तकरीबन 560 के करीब ये वाट की कंजम्पशन कर रहा है और पानी हमारा जो है वो गर्म होना शुरू हो चुका है। अभी मैं आहिस्ता आहिस्ता इसके मैक्सिमम प्रोग्राम के ऊपर इसे ले जाता हूँ, यानी कि इसके प्रोग्राम को 7 के ऊपर कर देता हूँ और फिर आप लोगों को दिखाता हूँ। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि 7 के प्रोग्राम के ऊपर अगर आप इसको चलाते हैं तो ये 2.5 यानी कि 2500 वाट की कंजम्पशन कर रहा है इस वक्त। 2500 वाट के ऊपर इसका पावर फैक्टर 1 है और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि अच्छा खासा गर्म पानी, उबलता हुआ पानी आप लोगों को नजर आ रहा है और पानी का टेम्परेचर मुसलसल इंक्रीज हो रहा है। पानी के अंदर से जो भाप है वो आप लोगों को दिखाई दे रही होगी यहाँ पर। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि पानी का जो टेम्परेचर है वो 41 के ऊपर पहुंच चुका है। एक चीज यहाँ पर बताता चलूं कि अगर आप पानी का नल थोड़ा खोलेंगे तो पानी बड़ी स्पीड के साथ गर्म होगा, अगर पानी का नल ज्यादा खोलेंगे तो पानी आहिस्ता आहिस्ता गर्म होगा। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने पानी के नल को थोड़ा सा कम किया है, तो अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि इसके अंदर से उबलता हुआ पानी आप लोगों को नजर आ रहा है जो कि 50 डिग्री तक पहुंच चुका है। अभी दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि पानी कितने मैक्सिमम टेम्परेचर तक जाता है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी आपको उबलता हुआ पानी दिखाई दे रहा है। मैंने इसे प्रोग्राम नंबर 7 के ऊपर चलाया है जहां पर ये 2500 से 2700 वाट की कंजम्पशन करता है और मुसलसल जो टेम्परेचर है वो हमारा ऊपर की तरफ जा रहा है, तकरीबन 60 से 61 तक पहुंच चुका है। मेरे ख्याल से ये वाला जो पानी है, जो पानी का ये वाला टेम्परेचर है, इसके अंदर नहाना बहुत मुश्किल होता है। तो अब आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आपने इसके कौन से प्रोग्राम के ऊपर चलाना है। यहाँ पर एक बात क्लियर करता चलो कि अगर आप इसे प्रोग्राम नंबर 1 पर चलाएंगे तो ये मैक्सिमम 500 वाट कंज्यूम करेगा और अगर इसे आप प्रोग्राम नंबर 7 के ऊपर चलाएंगे तो ये मैक्सिमम 3500 वाट तक की कंजम्पशन कर रहा है, ऐसा कहना है कंपनी का। यानी कि जिस भी प्रोग्राम के ऊपर आपने इसको चलाना है उसको 500 से ज़रब दे दें, आपके पास उसके वाट आ जाएंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं भी अच्छा खासा गर्म पानी हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो आप इसे अपनी मर्जी से चला सकते हैं, जरूरी नहीं कि आपने इसको मैक्सिमम टेम्परेचर के ऊपर ही चलाना है। आप लोग चाहें तो इसको 2 या 3 के ऊपर रख के चला लें, क्योंकि उसके ऊपर भी अच्छा खासा गर्म पानी आप लोगों को देखने को मिलता है और उसका फायदा ये होता है कि उससे वाट की जो कंजम्पशन है वो बहुत कम होती है। यानी कि 3 या 4 के ऊपर चलाने से ये 1000 से 1500 वाट की कंजम्पशन करेगा। सो आप इसे अपनी मर्जी से वेरी कर सकते हैं। सो दोस्तों भी आप लोग यहाँ पर ये सोच रहे होंगे कि इसकी प्राइस क्या है और ये मिलेगा कहाँ से। सबसे पहले मैं इस पानी को बंद कर दूं ताकि पानी जाया ना हो। इस इंस्टेंट इलेक्ट्रिक वाटर हीटर की प्राइस जो कि डिजिटल स्क्रीन वाला है 7699 रुपए है। फ्री डिलीवरी के साथ ऑल ओवर पाकिस्तान में हम आपको ये डिलीवर कर सकते हैं। इजी पैसा, जैज कैश या बैंक ट्रांसफर से अगर आप पे करते हैं तो उसके ऊपर आपको एक्स्ट्रा 200 रुपए का डिस्काउंट दिया जा रहा है। एक चीज यहाँ पर क्लियर करता चलो कि हमारी शॉप गुजरांवाला के अंदर है। अगर कोई दोस्त इसके करीबी एरिया में रहता है तो आप हमारी शॉप से भी आगे से चेक करके परचेज कर सकते हैं। अलबत्ता हम ऑल ओवर पाकिस्तान में इसको कोरियर भी करवा सकते हैं। यहाँ पर एक और बात बताता चलूं कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि यार आपकी मुल्तान में दुकान कहाँ है, आपकी कराची में दुकान कहाँ है। तो हमारी गुजरांवाला के अलावा किसी और शहर में कोई दुकान नहीं है। हम ऑनलाइन डिलीवरी करते हैं, हम आप लोगों को ऑनलाइन भिजवा सकते हैं।
अभी दोस्तों बात करते हैं इस इंस्टेंट इलेक्ट्रिक वाटर हीटर की खूबियों की कि इसके अंदर क्या क्या खूबी हैं जो कि दूसरे के वाटर हीटर के अंदर मौजूद नहीं है। इसकी सबसे पहली खूबी ये है कि ये कम प्रेशर के ऊपर भी काम करता है। आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि थोड़ा प्रेशर है पानी का, फिर भी ये बेहतरीन तरीके से काम कर रहा है। दूसरी इसकी खास बात ये है कि जनाब ये डिजिटल स्क्रीन के साथ आप लोगों को देखने को मिलता है, यानी कि टच स्क्रीन है। आप अपनी मर्जी से इसके ऊपर अपनी मर्जी का टेम्परेचर ले सकते हैं, जबकि इससे पहले जो हमने इंस्टेंट इलेक्ट्रिक वाटर हीटर का रिव्यू किया था उसके अंदर आप उसको कंट्रोल नहीं कर सकते थे, आप उसके टेम्परेचर को नहीं फिक्स कर सकते थे। सो यहाँ से आप इसके टेम्परेचर को भी कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि हर बंदा ज्यादा गर्म पानी से नहीं नहा सकता, हर बंदा ज्यादा गर्म पानी से मुंह नहीं धो सकता। तीसरी इसकी खास बात यह है कि ये वाटर प्रूफ है। चौथी खास बात इसकी यह है कि ये कम वाट कंज्यूम करता है, यानी कि अगर आप इसको कम स्पीड के ऊपर चलाते हैं, पानी को कम गर्म करना चाहते हैं, तो ये बहुत कम वाट कंज्यूम करेगा, जबकि इसके मध्य मुकाबले जितने भी दूसरे इंस्टेंट इलेक्ट्रिक वाटर हीटर हैं वो पूरे वाट की कंज्यूम करते हैं, चाहे आप उसे कम पे चलाएं चाहे आप उसे ज्यादा पे चलाएं। पांचवी खास बात यह है कि जनाब ये वाटर प्रूफ है, आप लोगों को इससे कोई इलेक्ट्रिक शॉक का मसला नहीं होगा। छठी खास बात इसके अंदर यह है कि आप इसे 120 डिग्री तक मूव कर सकते हैं, यानी कि वेरी कर सकते हैं, दाएं बाएं घुमा सकते हैं, 120 डिग्री तक अपनी मर्जी से इसको इधर उधर कर सकते हैं। अभी दोस्तों बात करते हैं इसकी खामियों की, तो मुझे इसके अंदर पहली खामी ये नजर आई है कि इसकी ये जो वायर है, इसके आगे जो इसका कनेक्टर लगाया गया वो काफी हैवी है, जो कि सुराख के अंदर से नीचे नहीं जाता। अगर आपने इसको नीचे से तार को गुजारना है तो आपको ये कट करना पड़ता है। दूसरी खामी मुझे इस इंस्टेंट इलेक्ट्रिक वाटर हीटर के अंदर ये नजर आई है कि अगर आप इसे फुल मैक्सिमम टेम्परेचर के ऊपर चलाते हैं तो 329 की वायरिंग के ऊपर ये सही तरह से काम नहीं करेगा, वायरिंग हीट अप होगी। तो उसके लिए आप लोगों को प्रॉपर एक बोर्ड लगाना पड़ेगा जिसे हम पावर प्लग के नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा चलने में काफी बेहतर है, मेरे ख्याल से अब हर घर की जरूरत है, सर्दियों में मिनटों में नहीं सेकंडों में आप लोगों को पानी गर्म करके दे देता है। सो फाइनली दोस्तों आज की वीडियो यहीं तक थी, उम्मीद करते हैं आप दोस्तों को पसंद आई है। वीडियो पसंद आने के बाद में वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद।